का दिन है, मुबारक दिन है। तौबा करते हो सर, नियत करते हो, कहो या अल्लाह मेरी तौबा, अल्लाहुम्मा इन्ना तुबना इलैक फतुब अलैना। अल्लाह पूरी उम्मत, पूरी दुनिया में जहाँ भी परेशान हाल है, सबकी परेशानियों को दूर फरमा, इनसे हम सब से राजी हो जा। जब हमारे दुनिया से जाने का वक्त आए, ईमान की, सेहत की, जान माल, इज्जत आबरू की सलामती के साथ हमारी वापसी मुकद्दर फरमा। जब तेरी बारगाह में पेश हो तो तुम हमसे कह दे कि मैं तुमसे राजी हो गया।